रुको मैं इसको यहाँ छोड़ देता हूँ और फिर देखते हैं, क्योंकि अगर ये यहीं पे होगा तो ऊपर चला जाएगा। ये इतना तो जो है चल लेता है आराम से। चलो चलो चलो, अब घर जाने का समय आ गया मेरे हिसाब से, और ध्यान रखेंगे हम इसका जब तक ये चला ना जाए, ठीक है। ओए उसके बिल्कुल पास है गाइस, और आई एम श्योर कि ये जो झाड़ियाँ है ना, इसमें जस्ट ऊपर इनका घोंसला है, क्योंकि एक दूसरा बच्चा आया था वहाँ से। ओए ओए ओए, उसको खाना खिला रही है गाइस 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 गाइस, वो उसको खाना खिलाई, चोंच से खाना खिला रही है ना, चोंच से खिला रही है उसको। क्या बात है गाइस, इसका मतलब है कि जो पक्षी है वो अपनी माँ से मिल चुका है फिलहाल। और गाइस यार क्या ब्यूटीफुल मोमेंट है, इतना दूर से मेरे को साफ नहीं दिख रहा, लेकिन जब वो खिलाती है ना तो जरूर से दिखता है कि हाँ